गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आप लोगों को हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज जा रहा हूँ पूना स्विमिंग पूल घूमने। वहाँ पे बहुत बढ़िया बढ़िया सिस्टम है दोस्तों, वाटरफॉल भी है, आप लोगों को दिखाएंगे। थोड़ा सा एंजॉय करने जाना चाहिए दोस्तों। आज जाएंगे तो आप लोग थोड़ा सा वीडियो में बने रहिए और देखिए दोस्तों, एंजॉय करिए आप लोग भी। तो वाटरफॉल आया हूँ पूना में, बहुत डेंजर वाटरफॉल है भाई। घूमने के लिए आया हूँ दोस्तों। वाटरफॉल का पार्क है दोस्तों, बहुत वीआईपी जगह है। तो मैं और मेरा दोस्त दो लोग आए हैं दोस्त। मेरे दोस्त भी है बहुत मज़ेदार है यहाँ पे। भाई बहुत मज़ा आया वाटरफॉल में अंदर। ए सुमित भाई, पूरा समुद्र का लहर है ये, पूरा समुद्र का लहर है दोस्तों। वाटरफॉल है भाई, पूरा का मस्त एकदम नज़ारा है, नज़ारा लोग देख सकते हो, एकदम मस्त नज़ारा है दोस्तों। बहुत लोग वाटरफॉल पे आए हैं घूमने के लिए। वाटरफॉल गजब यार, सिस्टम मस्त है यार भाई। आ जाओ इधर घूमने के लिए एक बार, बहुत वीआईपी जगह है। अरे दोस्तों बहुत मज़ा आ रहा है, मत पूछो भाई। मज़ा लेना है तो आ जाओ स्विमिंग पूल में पूना के। हाँ। गया मोबाइल तो गया। भाई बहुत मस्त नज़ारा है यार, पूरा समुद्र का फील आ रहा है भाई। दोस्तों बहुत मस्त है, पूरा गांव जैसा पूरा फील आ रहा है दोस्त। बड़े मज़ेदार है यार ये स्विमिंग पूल पूना में है। आ जाओ एक बार घूम के आओ। हमारे जितने दोस्त हैं ग्रीन लाइन के बहुत सारे ड्राइवर हैं, उनको भी बुलाएंगे हम। अभी हम दो लोग आए हैं दोस्तों, वो मेरा दोस्त है उधर बैठा है, साथ में दो लोग आए हैं स्विमिंग पूल में। एकदम मज़ेदार नज़ारा है दोस्तों, मस्त एकदम।
गिर गया मोबाइल तो गया। ये कहाँ से, गिरने नहीं दूंगा इसको। भाई सुमित आ गया है। मजेदार नज़ारा है दोस्त एकदम। आजा आजा आजा। पूना सिटी का इस नज़ारा है दोस्तों, मज़ेदार नज़ारा है। सुमित नज़ारा ले रहा है ऊपर। आजा सुमित आजा, सुमित आजा। Yes, I did.